डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा हुसनैन अब्बास मोहम्मद रफ़ी। हुसनैन बेटा आप रेडी हैं तो आ जाए शाबाश, वेरी गुड। आपका दूसरा टेस्ट है, पहला टेस्ट है, पक्का है, याद है आपको? अच्छा, सवाल पूछूं आपसे? दिन क्या है आज? दिन क्या है? दिन क्या है? फटो ठीक है जी, वेरी गुड, शाबाश। यही आपका सवाल था जी, एक्टिव रहना चाहिए। कहाँ पर बैठेंगे जी? वो तेरे बराबर आप जो है वो उस्मान को देने देखते हैं कि उस्मान की क्या जो है वो एवरेज रहती है इस हफ्ते की। क्या बात बेटा, इसका स्कोर मैं आपको बता देता हूँ, ये था 35। नहीं होम रो कहाँ पे आगे, टॉप रो नहीं है जी। हारिस किधर गया है? हारिस इधर आओ बेटा। जाओ नान वगैरह भी लेके आओ, वो भी लेके आओ, दाल वगैरह। सर ये बोतल नहीं मंगानी? हाँ बोतल लेने चला जाएगा बच्चा। क्या आप क्या बोतल लेने? घर मेरे पापा पता नहीं क्या है, पता नहीं कौन सी है, मैं है कौन सा मुझे क्या है कहते स्माइल जी। अरे पता फोटोशॉप सीन कर दिया पापा ले गाड़ी बोतल। यस बच्चे मेरा टेस्ट एक मिनट लगेगा। एक्टिव रहे ना बेटा, आप जो है वो सीधा टू द पॉइंट। दूसरे स्टूडेंट्स को ना तंग करें, कुछ काम से आए हुए होते हैं और थके हुए होते हैं, बराबर जो है वो सारा दिन काम करके आता है। वो जो रखें बेटा, उठ के थोड़ा सा जो है वो घूमे फिरे भी, ये जो है वो खरीद जाके। ओ एक मिनट भाई यार, ऐसे बुलाओ, हारिस को बुलाओ जरा। बिलाल इधर आओ बेटा। 25 गलतियां, सारी मिस्टेक्स। यस क्या है जी, मुझे बता दें। 43। 43, अच्छा जी ठीक है। 25 गलतियां वो सारी सही है। 43 जो है वो आपकी स्पीड है, 25 जो है वो आपकी मिस्टेक्स हैं, सारे ठीक हैं, लिहाजा नंबर कोई नहीं माइनस किया जा रहा। और 1 मिनट जो है वो 3 सेकंड के अंदर आपका बोल लॉग ठीक है जी, रीजनेबल है, 40 से तो कम अज़ कम ये ऊपर ही है। ठीक है जी, थैंक यू।